The Miller of the Day by Charles Mackay. Charles Mackay 1814 to 1889 was born in Perth, Scotland. He spent his early life in France. Later he shifted to London and took to journalism. He also wrote History of London City. The Miller of the Day is a beautiful song with a message. Here the poet says that it is only the richness of heart and not material wealth or power which makes a man happy. The Miller of the Day एक संदेश के साथ एक सुंदर गीत है। यहाँ कवि कहता है कि यह केवल हृदय की समृद्धि है, न कि भौतिक संपदा या शक्ति जो मनुष्य को प्रसन्न करती है। Love, simplicity and kindness to others should be one's natural approach for a happy and contented life. एक खुश और संतुष्ट जीवन के लिए दूसरों के प्रति प्रेम, सरलता और दयालुता एक स्वाभाविक दृष्टिकोण होना चाहिए। Stanza 1. There dwelt a miller, hale and bold, beside the river Dee. He worked and sang from morn till night, no lark more blithe than he. And this the burden of his song, forever used to be. I envy nobody, no, not I, and nobody envies me. स्पष्टीकरण: डी नामक एक नदी के पास एक मिलर रहता था। वह बहुत खुश था और उसे किसी बात की कोई चिंता नहीं थी। वह आटा बनाने के लिए अनाज पीसने के अपने काम में सुबह से रात तक व्यस्त रहता था। काम करने के दौरान उन्हें अपने मनोरंजन के लिए गाने गाने की आदत थी। उन्होंने गाया कि वह किसी से ईर्ष्या नहीं कर रहे थे और लोग उनसे ईर्ष्या भी नहीं कर रहे थे। कवि यह भी कहता है कि उसका गीत उस मधुर गायन पक्षी की तुलना में भी अधिक सुखदायक था। Stanza 2. Thought wrong, my friend, said good King Hal, as wrong can be. For could my heart be light as thine, I'd gladly change with thee. And tell me now, what makes thee sing, with voice so loud and free, while I am sad, though I am king, beside the river Dee. स्पष्टीकरण: एक बार हाल नाम का एक राजा वहां पहुंचा। उसने मिलर से कहा कि वह इस बारे में जो उसने गाया था वह बिल्कुल अलग था। राजा को मिलर की खुशी से ईर्ष्या हुई, तो उसने मिलर के साथ अपने दिल का आदान प्रदान करना चाहा। वह अपने दिल को तनावों से मुक्त करना चाहते थे। राजा के दिल में चिंताओं का भार है, जबकि मिलर का दिल हल्का और जीवन की चिंताओं से मुक्त था। उसके बाद राजा ने उसे यह बताने के लिए कहा कि किस कारण से उसने इतना तेज गाना गाया और कैसे वह जीवन की चिंताओं से मुक्त होने का प्रबंधन कर सका। राजा ने यह भी स्वीकार किया कि वह राजा होने पर बहुत दुखी था। Stanza 3. The miller smiled and doffed his cap. I earn my bread, quoth he. I love my wife, I love my friend, I love my children three. I owe no penny I cannot pay. I thank the river Dee, that turns the mill, that grinds the corn, that feeds my babes and me. Apostrophe. स्पष्टीकरण: मिलर ने मुस्कुराते हुए अपने सिर से टोपी उतार ली। उन्होंने कहा कि उन्होंने अपनी आजीविका कमाने के लिए काम किया। वह अपनी पत्नी और 3 बच्चों से प्यार करता था और वह अपने दोस्तों से भी प्यार करता था। उसके पास कोई कर्ज नहीं था। उसने राजा को आगे बताया कि वह री नदी के लिए बहुत आभारी है, जिसने अपने फर्श चक्की को अपने पानी के प्रवाह से चलाया और अनाज को कुचलकर आटा बनाया। इस प्रकार उसने अपने परिवार को खाना खिलाया। Stanza 4. Good friend, said Hall, and sighed the while. Farewell, and happy be. But say no more, if thou'dst be true, that no one envies thee. Thy mealy cap is worth my crown, thy mill my kingdom's fee. Such men as thou are England's boast, O Miller of the Day. स्पष्टीकरण: अंत में राजा ने एक लंबी सांस ली और उसे आशीर्वाद देते हुए मिलर की अच्छी बोली पर विश्वास किया। उन्होंने यह भी सलाह दी कि वह कभी यह न कहें कि कोई उनसे ईर्ष्या नहीं कर रहा था। उन्होंने यह भी कहा कि आटे से ढकी उनकी टोपी उनके मुकुट से अधिक मूल्यवान थी। इसी तरह उनकी मंजिल मिल उनके राज्य से ज्यादा कीमती थी और इंग्लैंड को ऐसे लोगों पर गर्व था जैसे मिलर।
जो किसी देश की रीढ़ थे। Summary of the poem. There lived a miller beside the river. D. He lived a very contented life. He sang a song. I envy nobody. No, not I. And nobody envies me. Happily every day from morning till evening. नदी के किनारे एक मिलर रहता था। डी. उन्होंने बहुत संतोषी जीवन जिया। उन्होंने एक गीत मैं किसी से ईर्ष्या करता हूँ। नहीं, मैं नहीं, और किसी ने मुझे नहीं सुना है। रोज सुबह से शाम तक खुशी से गाया। One day, the king had passed by his mill and heard him happily singing the song. The king told him that the miller was quite wrong. He inquired the miller on what made him sing in such carefree voice while the king was sad even though he was king. एक दिन राजा हाल अपनी चक्की से गुजरा और उसे खुशी से गाना गाते हुए सुना। राजा ने उसे बताया कि मिलर काफी गलत था। उसने मिलर से पूछताछ की कि उसने इतनी लापरवाह आवाज में क्या गाया है जबकि राजा राजा होते हुए भी दुखी था। The miller greeted the king and replied that he loved his wife, 3 children and his friends. He also has no debt to pay and that the river Dee helped him run the mill and make his living. And that these were the reasons why he was always happy. मिलर ने राजा का अभिवादन किया और उत्तर दिया कि वह अपनी पत्नी, 3 बच्चों और अपने दोस्तों से प्यार करता है। उसके पास भुगतान करने के लिए कोई कर्ज नहीं है और डी नदी ने उसे मिल चलाने और अपना जीवन यापन करने में मदद की। और यही कारण थे कि वह हमेशा खुश रहती थी। At last, the king said farewell to the miller. The king though told him not to say that nobody envied him, because the king now envied the miller of his life. He said that the miller's mealy cap was as valued as the crown of the king and his mill was the cost of his kingdom. अंत में राजा ने मिलर को विदाई दी। राजा ने यद्यपि उसे यह नहीं कहने के लिए कहा कि किसी ने उसे ईर्ष्या नहीं की, क्योंकि राजा ने अब अपने जीवन की चक्की चला दी। उन्होंने कहा कि मिलर की टोपी का उतना ही महत्व था जितना कि बादशाह के मुकुट का, और उसके मिल की कीमत उसके राज्य की कीमत थी। The king also mentioned that such sincere and loyal people like the miller are the pride of England. As he left the place, राजा ने यह भी उल्लेख किया कि मिलर जैसे ईमानदार और निष्ठावान लोग इंग्लैंड का गौरव हैं, क्योंकि वह वहां से चला गया था। End of the poem and summary. Thank you.